राधे राधे दोस्तों। आई हो आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये हमारा रेंजर साइकिल है और इसका ये चेन जो है ढीला है। तो आपको इसका चेन टाइट करके दिखाएंगे। आप लोग वीडियो में बने रहें और वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को ज्वाइन करना तो बिल्कुल नहीं ना भूलें दोस्तों। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। दोस्तों हमने साइकिल के लिए उल्टा कर दिया है। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे इसका चेन काफी ढीला है। अब इसको हम अभी टाइट करेंगे। तो पहले इसका ये नट है ये खोल लेते हैं। तो दोस्तों हमने नट के लिए खोल लिया है। इधर का भी खोल लेते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा डिजाइन बिल्कुल टाइट हो चुका है। इसका ये नट है दोस्तों, इसके लिए हम खींच देते हैं। एक साइड का हमने नट खींच दिया है दोस्तों और काफी टाइट हो चुका है हमारा चेन। इस साइड का भी दोस्तों हम खींच देते हैं। तो दोस्तों हमारा चेन काफी टाइट हो चुका है। काफी अच्छा चल रहा है दोस्तों। दोस्तों आज हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। राधे राधे। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। आज के लिए इतना ही।